रेखा जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। रेखा जी आप कहाँ पर हैं? आपको कोई दिल से याद किया है, कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के अपना फ़ोन उठा लीजिए। रेखा जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के अपना फ़ोन उठा लीजिए। आपको कोई दिल से याद किया है रेखा जी, प्लीज़ बात को समझिए, अपना फ़ोन उठाइए। आपको कोई तहे दिल से याद किया है रेखा जी, कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के अपना फ़ोन उठा लीजिए। आई रिक्वेस्ट यू प्लीज़ रेखा जी अपना फ़ोन उठाइए प्लीज़।